हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका इन्फॉर्मेटिव मेडिसिन टिप्स में। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं रेस्पिरा सिरप, जो कि 100 ml में इसकी पैकिंग है। अगर हम इसकी मैन्युफैक्चरिंग की बात करें तो नेक्सपार फार्मा प्राइवेट लिमिटेड कंपनी इसको बनाती है, और ब्रांड की बात करें तो जेनो इसका ब्रांड है। चलिए अब हम लेकर चलते हैं। इसके अंदर इंग्रेडिएंट की बात करें तो एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड 15 mg, सल्बुटामोल सल्फेट 1 mg एंड गोफेंसिन मेंथोलेटेड 50 mg के फॉर्म में इसके अंदर कंटेंट मौजूद है। अगर हम इसके उपयोग की बात करें तो खांसी, छाती में रक्त संचय, गाढ़ा बलगम, खांसी, श्वसन संबंधी रोग, फेफड़ों के विकार और अन्य स्थितियों के उपचार के लिए किया जाता है। थैंक यू।